हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर आई हूँ। तो जिन लोगों को सूखी खांसी होती है, तो सूखी खांसी में अक्सर लोग तरह तरह की दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, फिर भी सूखी खांसी जल्दी से ठीक नहीं होती। और कभी हम कोई सा काढ़ा पीते हैं, कभी कोई सा। इससे क्या होता है कि हमारे गले में और भी जलन हो जाती है और भी खांसी बढ़ने लग जाती है और गले में जख्म हो जाते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है, आज मैं आपको बहुत ही सरल और आसान उपाय बताने जा रही हूँ। तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमने एक गिलास गर्म पानी लेना है। तो मैं इस पानी को उबाल लूँगी और हमने एक चम्मच शहद डालना है। तो अब मैं इस पानी को उबाल लूँगी। पानी को हमने उबालने के लिए रख दिया है। इसको ज़्यादा भी नहीं उबालना है, मतलब इतना उबालना है ये अच्छे से गर्म हो सके, ज़्यादा नहीं। और इस पानी को आपने क्या करना है, 2-3 बार 3-4 बार आप दिन में ले सकते हैं, 1-1 घंटे के बाद। तो इससे क्या होगा, आपकी जो सूखी खांसी है एकदम सही हो जाएगी और जितनी भी शरीर के अंदर कफ जमी हुई वह निकल जाएगी। तो पानी को गर्म होने देते हैं। पानी हमारा उबल चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। अब हम पानी को गिलास में डाल देंगे। और इसमें हम 1 चम्मच शहद मिला देंगे। आप चाहे तो बिना शहद के भी गर्म पानी दिन में 3-4 बार ले सकते हैं, इससे भी खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। आप ज़रूर इस नुस्खे को आजमाइए और प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल और फ़ायदेमंद वीडियो ला सकूं। तो इसी तरह से अगर आप शहद के साथ पानी को लेंगी तो इससे जल्दी आराम मिलेगा। और पानी में कुछ भी चीज़ नहीं डालनी है, उसके बाद कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना है। सिर्फ गर्म पानी को आप 3-4 बार दिन में ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।